हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू मसीफ ब्लॉग। नहीं, गुड मॉर्निंग नहीं, गुड नाइट भी नहीं, गुड इवनिंग। तो आज है 2 तारीख और आज कैंप फायर का कार्यक्रम चल रहा है। पिकनिक जो चर्च के बाहर जो एरिया वहाँ पे करेंगे और यहाँ पे अभी धोने धाने का कार्यक्रम चल रहा है। ये विमल भैया है, ये मेरी बुआ है। गाइस देखो गाइस, मैं कितनी मदद करता हूँ। लाओ बुआ। कोई भी जन लाइक ना करे, सब्सक्राइब ना करे। बुआ नेगेटिव नहीं पॉजिटिव बोलना है। सो गाइस यहाँ पे देखिए मेरी मौसी काम कर रही है, पानी भर रही है जो खाना बनाने काम आएगा। ये गाइस, ये भी देखिए गाइस, ये भी चावल निकाल रहे हैं चावल धोने के लिए। सो गाइस अपना टाइम वेस्ट ना करें और आयुष मसीह का वीडियो ना देखें। बुआ मैं आपके तरफ जूम आउट करूँगा ही नहीं। तो यहाँ पे अभी अलीसा है, अभी पीछे धोने के धाने का कार्यक्रम चल रहा है। मैं काम चोरी कर रहा हूँ वीडियो बना के कि काम ना मिले। चलो काम करो काम। वहाँ पे सब्जी उठा के लेके आओ। जस्टिन बाहर सब्जी है बाहर। गाइस बाहर भी लोग खड़े हैं थोड़े बहुत। तो अब सीधे खाने मिलते। ओ गाइस देखो, हमें वहाँ पे कंटेंट मिल रहा है वीडियो बड़ी करने के लिए कि वहाँ पे सब बैठे। तो यहीं पे शायद से चूल्हा जला रहे, जैसा भी आपको आगे पता चलेगा। गाइस यहाँ पे सब्जी भाजी अब कटेगी, सब बैठे सब्जी भाजी काटने के लिए। और यहाँ पे सब बड़े लोग खड़े, लड़के लोग खड़े। यहाँ पे चटाई बिछ गई है और सब सब्जी भाजी काट रहे हैं और हम लोग ऊपर बैठे हैं। थोड़ा इधर खिसका, ये जो जस्टिन बैठा है ना, ये इक्वल है, ऊंचा है उधर का। उधर खिसका जरा हटा, जस्टिन इधर खिसका, उसको इधर रख। अब यहाँ पे बैडमिंटन खेलते हैं थोड़ी देर, जब तक यहाँ पे चूल्हा बन रहा है और अंदर सब्जी भाजी कट रही है। आपको दिखाता हूँ अंदर सब्जी भाजी कैसे कट रही है। आधे लोग यहाँ बैठे और आधे लोग वहाँ सब्जी भाजी काट रहे। ये थी न्यू ईयर के अगले दिन की पार्टी। अब मैं मेरे को बताओ, हाइट कितनी? तुम लोग क्या खतरनाक हो। इसको क्या बोलते हो करना, क्या हाइट देना? बैडमिंटन खेलते। चल कुछ दे। देना पड़ेगा। खुश। अलग हो तो बेटा, बच्चे लोग तुम लोग अलग हो। चलो फिर अब खेल के मिलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सब्जी भाजी कट गई और देख के आपके कितना काम हो गया। नो लाइक्स नो सब्सक्राइब। अरे यार वो मैं आपके ऊपर जूम कर रहा कि कोई अच्छा। वो वीडियो बनाओ ना, अच्छे बढ़िया सब काम कर रहे हैं। अगर जितना देने डाले मेरे साथ ब्लॉग बनाएगा ना, बहुत फेमस होगा, क्योंकि मैं उल्टा बोलती हूँ हर बार। नहीं रहने दो, फिर आपके तरफ मैं फोकस ही नहीं कर रहा अभी। नहीं सही में लोगों को ऐसी चीज तो पसंद। ये क्या है? फूल गोभी। क्या डल रहा, क्या बन रहा है आयुष? ब्लॉग। पुलाव। अरे क्या बन रहा है? पुलाव बन रहा है। पुलाव के लिए सब्जियाँ, चटनी, पापड़, सलाद, डिस्पोजल भी आ गए हैं। या दादी बैठी है, मम्मी, मौसी, आंटी, भाभी, बुआ। गाजर कट रहा है। आपको भेज दूंगा ना चैनल। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना। नहीं रोज नहीं, कभी कभी। कितना पड़ जाता है उससे डालते ही, इसका है वो साल में एक डाल दिया तो हो गया। हे गाइस, ये लकी है और ये लकड़ी तोड़ रहा है। क्यों तोड़ रहे भाई? कहाँ डालोगे? चूल्हे में। बोलो तो वहाँ डाल दे। फैमिली देखती है। कहाँ देखती है? फैमिली देखती है। गाइस देखिए यहाँ पे चूल्हा जल रहा है। यहाँ बिरयानी बन रही है, वेज बिरयानी बन रही है। और यहाँ पे बैडमिंटन चल रहा है और हमारी पार्टी चल रही है। कंटेंट भाई तो सब्जी भाजी कट चुकी है। अब चाची और मैं जा रहे हैं चूल्हे के पास ये सारी सब्जी भाजी लेके। आधा हाँ ऐसे वाले वो उसमें काट, मटर के साथ में काट दे तू। मटर के उसी में डाल दे। हाँ बस राइस हम भी यहाँ पे मदद कर रहे हैं, प्याज ले जा रहे हैं चूल्हे के पास। वहाँ पे सब बैठ के बिजनेसमैन खेल रहे हैं।
तो दोस्तों अब यहाँ पे आग लगेगी और वो हमारे लक्की भाईजान लगा रहे हैं। और लक्की भाईजान लगा रहे हैं। क्या चाची क्या बना रहे? खिचड़ी बना रहे हैं सभी मिलके। ठीक है, तू खाएगा? हाँ चाची बिल्कुल खाऊंगा। ठीक है, हम तुझे अभी देख लकी आग लगा रहा है। हाँ मैं चम्मच चलाऊंगी। हाँ बाकी सबने सब्जी काट दी है, उसके बाद हम तुझे ठूसने के लिए खाना देंगे। बिल्कुल बिल्कुल चाची बिल्कुल। बजाओ ताली बजाओ ताली। ठोको ताली। सिद्धू पाजी। तो दोस्तों यहाँ पे आग लग चुकी है। छावनी के बाहर पास्टर साहब आ गए। बड़ा डेगचा तो यहाँ पे अब आग लग गई है दोस्तों। अब डिक्चा लगा के पुलाव बनेगा और अभी टाइम हो गया है 9 साढ़े 9 बज गए। यहाँ पे सब बैठे, बाकी सब ये और लकड़ियाँ लगाएंगे और बैठे हैं यहाँ पे आग के पास। अब गंजी लगाएंगे और चाची बनाएगी। चलो अब मिलते हैं। गाइस आग जल गई है, अब इसके ऊपर गंजी लगा दिए और सब्जी भाजी रेडी है। का सपोर्ट कुछ बात। ये देखिए यहाँ पे एक पत्थर वाला बोतल है। चूल्हा लग चुका है गाइस। तो अब हम बैठे, अब इस पे बनेगा। अभी तो पानी सूख रहा है, पानी से धोते अब इसको तो लगाते हैं। अंदर जल्दी से दौड़ के जा, बोलना मसाले के पैकेट होंगे वो वाले दे दो 5। तो गाइस सब तेल गरम होगा, उसके बाद सब्जी भाजी डालेंगे। नो सब्जी भाजी नहीं डालेंगे, इसके बाद हम खड़े गरम मसाला। माचिस पड़ी थी ओह शेफ, थैंक यू शेफ, आपने बता दिया हमें। अब हमने सारा तेल इसमें डाल दिया, बचे हुए पैकेट को हम आग लगाएंगे। तो दादा कैसा लग रहा आपको? दादा ओ दादा अच्छा वो अभी ब्रेक लगा है। दादा। और अब हम इसमें प्याज को डालेंगे। बहुत ही दुआ है जो कि मेरी आंखों में लग रहा है, कहाँ से डालूं? रास्ता चेंज हो गया गाइस। देखिए हमने प्याज डाल दी है और अब हम इसमें चम्मच चलाएंगे। भाई साहब चम्मच उठाएंगे। चम्मच झारा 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 उठाइए और चलाइए। और यहाँ से मुझे ज़्यादा धुआं नहीं लग रहा है, तो मैं ये सोच रही हूँ यहीं बैठ के इस खाने को ऐसे ऐसे चलाओ। अब मैं वहाँ से टमाटर लेने आया हूँ यहाँ पे। चलो अब टमाटर लेके वापस चूल्हे के पास चलते हैं। हाँ अच्छा, क्या दिखा रहे बुआ? बुआ ने मूली छील के रखी है और ये लो चाकू ले लो। हाँ ठीक है। अब हम टमाटर लेके, देखो गाइस कितनी मेहनत करता हूँ मैं, इसलिए आप वहाँ पे चूल्हा जल रहा है इधर। अब टमाटर लेके जा रहा हूँ, प्याज ही भूंज रही अभी भी। यहाँ पे सब लोग खेल रहे हैं, बच्चे लोग, और जिनने आग लगाए थे वो इधर बैठे हैं। और ये आ गया टमाटर, ये लो चाची टमाटर। बहुत सुखद। धन्यवाद। सब आलू डाले जा रहे हैं, सब धुल धाल के रखे हुए थे। इतने बड़े बड़े आलू रखना है? हाँ बड़े इसको जेब में डालो। हाँ पूरे डाल दे, ऐसे पन्नी पलटा देना। गाइस टमाटर अभी डल चुका है। भाई मेन सिंगर तुम लोग नहीं थे ना? अरे बाप रे कौन? अरे माइक पे भी तो फेल हो ना। तेल तो चालू करो। अरे ऐसा गाएंगे ना।
ये लो थोड़ा सुनना सीख लेना, मैं कटपटा सेक दूंगा ना तो आप। क्योंकि मिर्ची इससे धुली वाली लाई है क्या? लगी है तो देखो बेटा, धुली वाली मिर्ची ला के रखी है क्या? धुली वाली है, थोड़ी सी डाल दे इसको। एक डाल दे पूरी। हेलो हेलो लगाना, ब्लूटूथ में लगाना। यीशु आने को सो गए तुम, क्या हुआ क्यों यहाँ खो गए तुम। यीशु आने को सो गए तुम, पाके माफी हो गया क्यों। इस जहां में कहाँ खो गए तुम, क्या हुआ क्यों यहाँ खो गए तुम। यीशु आने को सो गए तुम। पॉल जो साउल पॉल के छोटे ज्येष्ठ रहे, उनकी ओर से पूरी यहाँ पर कांग्रेगेशन को उनकी ओर से आइसक्रीम बहुत की जा रही है। बहुत धन्यवाद उनको, बहुत बहुत शुक्रिया पूरी कलिसिया की ओर से, बहुत और उनके पापा को भी बहुत बहुत शुक्रिया बहुत सभी की ओर से। थैंक यू भाई साहब, सो मच। निक्की भाई साहब, निक्की बच्ची को भी दे, जल्दी जा। बच्ची है कि नहीं है ना, तो ये दे दे। मेरी कहानी है एक प्यार का नगमा है। तो दोस्तों एक नई स्कूटी भी आई है। गाड़ी की मालिक लेकिन भाई माइक स्पीकर के सामने ना लाए, ऐसी दुआ करवाते अगर ऐसा चल रहा है अभी यहाँ पे। लगा आ रही है बराबर पट्टा दे तू। सर्कल बड़ा करो, मामा दीदी आ गए। तो यहाँ पे पुलाव बन गया है
अब पापड़ तला जा रहा है, ये देखिए। अब यहाँ पे पापड़ तला जा रहा है, फिर लकी भाई ने आग लगाए और अब यहाँ पे पापड़ तल रहे। चाची क्या कर रहे हो? आइए चाची से चेक करना भाई भैया चाची क्या कर रहे हो? देखो दोस्तों, बच्चे लोग रोड पे लौट रहे, सो रहे और वहाँ पे सब बैठे हैं और हम यहाँ पे पापड़ तलने का वेट कर रहे हैं। और जैसे ही पापड़ तलेगा तो फिर खाएंगे। अभी 10:30 हो गए रात के, सब हाथ वाथ धो रहे, बस यहाँ पे पापड़ तलते और फिर खाएंगे। अब उसके बाद अंताक्षरी खेलेंगे। उसके पहले भी खेल चुके थे, अब उसके बाद भी खेलेंगे। देखते हैं अब पापड़ तल रहे। जी प्रेम के द्वारा प्रभु जी ये भोजन बनाया है, इस पर बहुतायत की आशीष दे और अनुग्रह कर प्रभु जी। सारी बातों में तुझको महिमा देते, यीशु के नाम से मांगते। आमीन। हाँ आप गा सकते। खाना आपकी भी ना, चलो। यहाँ पे चाची चावल निकाल रही है, बस चाची बस। और यहाँ पे मौसी चटनी निकाल रही है, बस। ककड़ी रख, नहीं मूली, बस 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 मौसी। अंकल इसमें खा लेंगे। अच्छा नहीं। तो दोस्तों खाना बन चुका है और अब बैठे यहाँ पे, बैठ के सब खा रहे। तो अब सीधे चटनी पुलाव और ये खा के फिर आते। सीधे खा के मिलते हैं। भाई कितना आराम है भाई। अब सीधे गरम गरम पुलाव खा के मिलते हैं। तो दोस्तों खाना पीना तो हो चुका है। अब यहाँ पे मौसी कॉफ़ी बना रही है, रात के 12 बज गए। चाची क्या कर रहे हो? मार रही हो बेटा, चाची क्यों मार रहे हो? क्योंकि काम नहीं मैं खा। तो चाची ने पुलाव भी बनाई, जिनको पूरा सपोर्ट मैंने करा है कि नहीं चाची? मैंने करा कि नहीं? हाँ बेटा, तूने वीडियो बनाने को बहुत अच्छा सहयोग कर दिया। काम करने में चाची, लेकिन लकी ने जो आग लगाई वो आज तक जल रही है। बस वो अभी तक के जल गई, बुझी नहीं। एक जगह वहाँ की आग बुझ गई थी, अभी लगाए, मगर ये आग अभी तक के जल रही है। लकी भाई हमें थोड़े से टिप दीजिए, हमारे फॉलोअर्स को, हमारे सब्सक्राइबर को कैसे लगाने के लिए पन्नी वन्नी की। तो अब यहाँ पे कॉफ़ी बन रही है, तो अब कॉफ़ी पी के घर जाएंगे। कॉफ़ी बन चुकी है, अब कॉफ़ी लेते हैं। इन लोग को भी बुलाओ, सब कुछ आए थे क्या है कि फटफट कॉफ़ी लेते हैं अब हम। गरम गरम कॉफ़ी निकल रही है। कॉफी कहाँ से मिली? अभी दे देंगे, रुक जाओ। ले बेटा, बेटा लाओ ना सबको, तो लेके जाएंगे सबको वहाँ देते। चलो बड़ों को कॉफ़ी पी के आज की वीडियो को बहुत चल रहे हैं। पसंद आई होगी आपको वीडियो, लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।